आप सभी लोगों का लर्न टाइपिंग पर स्वागत है। इस वीडियो में हम एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट में जो दो सबसे इम्पॉर्टेंट बातें हैं, जो सिलेक्शन के लिए दो सबसे ज़रूरी बातें हैं, उस बात पर चर्चा करेंगे। तो पहला क्या है, देखिए, सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि आपकी एक्यूरेसी 95 प्लस होनी चाहिए, वो भी विदाउट यूजिंग बैक स्पेस। और इसके अलावा इसमें हाफ मिस्टेक्स वगैरह नहीं होती है। तो 5% की मिस्टेक अलाउड है 300 वर्ड में, यानी 15 आप गलती कर सकते हैं, वो भी बिना बैक स्पेस के। अगर गलती से भी कामा के बजाय डॉट प्रेस हो गया, टी के बजाय वाई प्रेस हो गया, तो फिर वो गलती आप सुधार नहीं पाएंगे। तो इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट क्या है, एक्यूरेसी। अगर किसी को एनटीपीसी टाइपिंग में सिलेक्शन लेना है तो सबसे पहले एक्यूरेसी सही करनी पड़ेगी, वो भी सही नहीं, वो भी बेस्ट करनी पड़ेगी। अब एक्यूरेसी में इम्प्रूवमेंट के लिए बिगिनर्स क्या करें? देखिए, अगर आप अभी टाइपिंग की शुरुआत कर रहे हैं या कुछ दिनों से 8-10 दिन से टाइपिंग कर रहे हैं, तो आप अभी से अगर एक्यूरेसी पे काम करेंगे तो आपके लिए आसान हो जाएगा। क्योंकि बाद में अगर एक्यूरेसी बहुत ख़राब हुई तो उसको सही करना काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है, माइंड उसी पैटर्न पे सेट हो जाता है। तो शुरुआत से क्या करना है कि अभी आप अगर टाइपिंग कुछ दिनों से कर रहे हैं तो सबसे पहले आपको करेक्ट फिंगर पोजीशन जाननी है, और उसके बाद स्पीड को भूल जाना है। आपको स्पीड अभी नहीं देखनी है, अभी आप शुरू कर रहे हैं, आपकी 8 वर्ड 9 वर्ड पर मिनट भी आ रही स्पीड, तब भी कोई टेंशन वाली बात नहीं है। आप सोच के प्रेस करिए बटन, बीच में जहां डिफिकल्ट लगे रुक के सोच लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। स्टार्टिंग में क्या आपको करना है, बस सही टाइप करने की कोशिश करना है, और करेक्ट फिंगर पोजीशन जो होती है उसको आपको जानना पड़ेगा। ASDF कहाँ किस बटन से, किस उंगली से कौन सी बटन प्रेस होगी, ये जान लीजिए। उसके बाद धीरे धीरे टाइप करिए और एक्यूरेटली टाइप करने की कोशिश करिए। अगर स्टार्टिंग से ही 2-3 दिन तो मान लीजिए थोड़ी बहुत गलती हो रही है, उसके बाद से ही अगर आप गलती पे कंट्रोल कर ले गए, भले ही स्पीड बहुत कम हो, वो धीरे धीरे अपने आप बढ़ जाएगी और बहुत तेज़ी से बढ़ेगी स्पीड भी, और एक्यूरेसी तो ठीक ही हो जाएगी। फिर आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अच्छा, बिगनर्स तो हो गया। कुछ ऐसे लोग हैं जिनकी स्पीड अच्छी खासी है, या जिन्होंने SSC का एग्ज़ाम दे रखा है, उनकी भी टाइपिंग स्पीड अच्छी होगी। लेकिन वो क्या है, CHSL या CGL में क्या है, आप बैक स्पेस इस्तेमाल कर सकते हैं, बाद में करेक्ट कर सकते हैं, तो फिर वहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। अगर आप इस फेज में हैं कि आपकी स्पीड अच्छी है लेकिन एक्यूरेसी ख़राब है, तो एक ही सजेशन है, आप अपनी स्पीड ड्रॉप कर दीजिए, और स्पीड ड्रॉप करने के बाद समझ के सोच के टाइप करने की कोशिश करिए। इसके बाद भी कुछ ऐसे वर्ड्स होंगे, कुछ ऐसे लेटर्स होंगे जो आपसे ही गलती होती होगी, वो आपके ही ऐसे वर्ड हैं जिस पे उंगलियां गलत चल गई हैं, तो वो लेटर्स और वो वर्ड्स का आप अलग से एक फाइल बना लीजिए, सब लिख के नोट करके, और उस पर प्रैक्टिस करिए। और दूसरा क्या है कि स्पीड ड्रॉप कर दीजिए। दो ही एक तरीके हैं। और तीसरा, आप कंसंट्रेशन आपको बढ़ाना पड़ेगा। जब ऐसा आप कर रहे हैं तो पूरा फुल कंसंट्रेशन के साथ करिए। तो ये हो गई स्पीड एक्यूरेसी की बात, कि आपकी एक्यूरेसी सबसे इम्पॉर्टेंट है। दूसरी ज़रूरी सबसे बात क्या है, एक्यूरेसी से क्या काम चल जाएगा? नहीं, आपको स्पीड बनानी ही पड़ेगी। इसमें कितनी स्पीड की ज़रूरत है? 30 वर्ड पर मिनट। लेकिन 30 वर्ड पर मिनट सफिशिएंट नहीं है, क्योंकि एग्ज़ाम में क्या है, हो सकता है थोड़ा सा अलग माहौल हो या पैसेज आपका कठिन आए, तो फिर उसमें आप फेल हो जाएंगे। इसके लिए आपको कितनी स्पीड बनाना है और कितना समय लगेगा,
इस पे चर्चा किया जाए तो आपकी स्पीड तो मिनिमम 10 वर्ड पर मिनट ज़्यादा ही होनी चाहिए। मतलब 30 नहीं, कितना होनी चाहिए, मिनिमम 40 होनी चाहिए। 40 वर्ड पर मिनट की स्पीड होनी चाहिए। और इसे बनाने में बिगनर्स को कितना दिन लगेगा, तो सबका थोड़ा अलग अलग कैपेसिटी के हिसाब से डिपेंड करता है, और कितना टाइम आप प्रैक्टिस करते हैं उस हिसाब से डिफरेंट आता है। तो 30 से 50 दिन का मोटी मोटा रख लीजिए, इतना समय आपको लगेगा। और स्पीड के साथ साथ स्टार्टिंग से ही बिगनर्स क्या करेंगे, एक्यूरेसी पर बस ध्यान देंगे, बाकी स्पीड अपने आप आ जाएगी। तो अगर एनटीपीसी में सिलेक्शन लेना है तो इन दो बातों को गौर करिए। एक्यूरेसी में इम्प्रूवमेंट कैसे करना है ये हमने मोटी मोटा बता दिया, आगे फिर डिस्कस करेंगे अच्छे से। लेकिन अगर एनटीपीसी में सिलेक्शन लेना है तो एक्यूरेसी आप सुधार लीजिए। ये इतना आसान एग्ज़ाम नहीं है, ये CHSL और CGL मत समझिए, बाकी जो टाइपिंग टेस्ट होते हैं। अगर पिछला पैटर्न रहा तो इस बार अगर कुछ गाइडलाइंस में चेंज कर देते हैं तो बात अलग है। फिलहाल अभी ऐसा कुछ नहीं है। आपका एग्ज़ाम जो है काफ़ी डिफ़िकल्ट है, ये डरा नहीं रहे हैं, ये आपको समझा रहे हैं, थोड़ी सी गलती और आप बाहर हो जाएंगे। तो एक्यूरेसी पर काम सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, बाकी सब कुछ सेकेंडरी है। और लर्न टाइपिंग का अगर हमारा आप कोर्स लेना चाहते हैं तो व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसमें आपको प्रैक्टिस कराई जाएगी ऑनलाइन, प्लस ऑफलाइन अलग से मैटर दिया जाएगा। आपकी जो स्पीड वगैरह है, एक्यूरेसी है, वो हम लोग खुद मॉनिटर करते हैं। सारा रिकॉर्ड्स हमारे पास आता रहेगा, उसी हिसाब से आपको आगे बढ़वाया जाएगा। और बाद में ऑफलाइन भी प्रैक्टिस करने के लिए मैटर दिए जाएंगे, जिससे आप ऑफलाइन टाइप करेंगे, और कुछ अलग दूसरे सॉफ्टवेयर पे भी आपको प्रैक्टिस करवाई जाएगी। तो ठीक है, टाइपिंग करते रहिए, एक्यूरेसी पर कोशिश करिए, फोकस करिए। थैंक यू, जय हिंद।